वेलकम बैक टू माय ब्लॉग गाइस। तो आज हम बुलेट को बहुत दिनों बाद निकाल रहे हैं। इसमें देखो अब कितना गंदा हो चुका है। पहले इसमें देखते हैं क्या करना है तो बताते हैं। आज हम लगाएंगे शॉर्ट बोतल और लॉन्ग पंजाब। ये हमारे पास लॉन्ग पंजाब है। फिलहाल इसमें रख सकते हो आप, कंपनी फिटेड है। चेक कराते हैं आपको साउंड हर एक का, तो बने रहे आगे। तो हम यहाँ पे लेके आ गए और इसको अभी हम लोग लगाते हैं इसको सेंटर स्टैंड पे। फिर दिखाते हैं आपको सिलेंसर का साउंड चेक कराते हैं कौन सा लगाते हैं। जब तो बंद करते हैं। तो अब लगा रहा हूँ मैं सेंटर स्टैंड पे। ये लगा दिया मैंने सेंटर स्टैंड पे, ठीक है गाइस। अभी ये कंपनी फिटेड है। पहले कंपनी फिटेड का साउंड चेक कराते हैं आपको। कंपनी फिटेड साउंड, नो साउंड, ठीक है। अभी चेक कराते हैं। पहले चेक कराएंगे आपको लॉन्ग पंजाब। ये हमारे पास है लॉन्ग पंजाब, निकाला अपने ने लॉन्ग पंजाब, ये देखो, ठीक है। अभी पहले लॉन्ग पंजाब लगाएंगे इसमें, और इसके लिए आप हम मिस्त्री के पास ले जाएंगे, आप खुद ही पर लगाएंगे, ठीक है। तो आपका निकालते हैं टूल्स जो हमने कंपनी ने हमको दे रखे हैं, जिससे हम साइलेंसर लगाएंगे। ये रहे, जरूरत नहीं है अपन को किसी के मिस्त्री के पास जाने की, क्योंकि हमारे पास सब कुछ जुगाड़ है गाइस। जुगाड़ होना चाहिए गाइस। ये लिया अपन ने टूल्स। चाबी को मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, अभी गुम हो जाए इसलिए, ठीक है। तो देखो ये तो इधर आओ कैमरामैन। ये 10, ये 12 की है, ये 10 की है, ठीक है। एक लगाओ 10 की पीछे और एक लगाओ यहाँ पे। इसको ऐसे नट को अपन निकाल देंगे ऐसे नट से, ठीक है। ये हो गया ढीला। आपको मिस्त्री के पास जाने की जरूरत नहीं है गाइस। बस आपको कुछ नहीं करना, 2 ये लेनी है चाबी और ऐसे नट को ढीला करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ, जमा आसान है। आपको मिस्त्री के पास जाना ही नहीं है, आप खुद घर पे कर सकते हो। बस देखते रहो आप कैसे कैसे करता हूँ मैं। ये देखो मैंने निकाल दिया पहले तो, ठीक है। ये अपन ने निकाल दिया नट यहाँ का, सिलेंसर जहाँ पे जॉइंट होता है, ठीक है। अब मैं ये खोलता हूँ, इससे क्या है सिलेंसर निकल जाएगा, ठीक है। अब मैं ये खोल देता हूँ, और ये थोड़ा टाइट है तो थोड़ा ध्यान से केयरफुली, क्योंकि पत्ती वगैरह लगी हुई है, कभी हाथ में ना लग जाए, इसलिए थोड़ा ध्यान देना गाइस। क्यों, बहुत धार वाली पत्ती होती है, एक बार लग गई तो हाथ जाएगा। ये वाला नट खुल चुका है, ये देखो ये निकल गया। इसी पे ये डटा हुआ था सिलेंसर। बाकी एक पत्ती हो रहा है वो मैंने हटा चुकी है पहले, क्योंकि पहले लगाया था ना तब हटा दी थी। अब दिखाता हूँ मैं इसको निकाल के, ऐसे करके थोड़ा थोड़ा निकल जाएगा। ये आगा कंपनी फिटेड निकाल दिया जो मैंने, ठीक है गाइस। इसको रखते हैं साइड में। पहले आपको बैंड का साउंड सुनाते हैं। देखो ये है बैंड का साउंड जो मैंने चेंज करा रखा है। टोटल नहीं देते उसका, ये बैंड का साउंड। अब पहले खोल लेते हैं इसको, खोलने की जरूरत है इसको नहीं। अभी लगाते हैं लॉन्ग पंजाब, ठीक है। देखो भाई ये लगाऊंगा मैं, फिट नहीं कर रहा हूँ गाइस, बस साउंड चेक कराऊंगा। जो फिट तो मैं बाद में करूँगा, अभी पहले साउंड चेक करा देता हूँ, ठीक है। ये लगा दिया मैंने, तो साउंड चेक कराता हूँ इसका। विद बैंड लॉन्ग पंजाब। अब आपको चेक कराता हूँ शॉर्ट बोतल विद बैंड। ये रख दिया साइड में, और ये शॉर्ट बोतल अब लगाएंगे हम। शॉर्ट बोतल तो इसको फिट ही कर देंगे, क्योंकि ये मेरे को पसंद है। तो आप इसको पहले फिट करते हैं, फिर आपको इसका साउंड चेक कराते हैं। और इसके लिए आप ये पत्ती खोल लेते हैं, और ये पत्ती जमा आसान है खोलना, 1 मिनट लगेगा। ऐसे करा फटाक से निकाला और ऐसे कर दिया, और ये यहाँ पे लगेगी ऐसे, ठीक
है, तो अभी कर देता हूँ मैं इसको टाइट। कर दिया टाइट। ऐसे टाइट कर लेना इसको अच्छे से। ठीक है, अब मैं इसको लगाता हूँ यहाँ पे। ठीक है भाई, ये लगी यहाँ पे, ये बैंड भी ना दिक्कत है। ये यहाँ पे वापस लगा जेनेट, जैसे खोला था वैसे ही प्रोग्रेस है बंद करने का भी। अब इसको इस पत्ती से टाइट करता हूँ। अब इसको मैं टाइट कर देता हूँ। तो गाइस ये टाइट हो चुका है। अब लगाते हैं ये इसका नीचे, यहाँ पे लगेगा ये ऐसे। ये सारे नट टाइट हो चुके हैं, इसका काम हो गया पूरा। अब आपको इसका साउंड चेक करा देता हूँ। शॉर्ट बोतल विद बैंड लगाइए। चलते हैं इसको लेकर वॉशिंग कराने। ठीक है, कार वॉश के पास, जो बहुत गंदी हो चुकी है, जैसे कि आप देख रहे हो बहुत दिनों बाद निकाली है मैंने। अभी हम इसको लेकर जाएंगे वॉश करवाने। हम आ गए हैं राम सर्विस स्टेशन पे और ये हमने बाइक लगा दिया अपना सेंटर। ठीक है, भाई 2 बाइक में। ठीक है, आया मैं 5 मिनट में। रास्ता कर को फाइनली गाइस वॉश होकर रेडी हो चुकी है गाइस बाइक। तो साउंड कौन सा बेस्ट था ये आप कमेंट करके जरूर बताना। लॉन्ग पंजाब, शॉर्ट बोतल या कंपनी फिटेड। ठीक है, और ऐसे ब्लॉग देखने के लिए हमारे साथ बने रहे, लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट ब्लॉग।